डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस बैच में चौथी लड़की जो है वो हमारे पास है मुस्कान शाहिद। मुस्कान शाहिद वल्द शाहिद हुसैन। जी मुस्कान बेटा, अगर आप रेडी हैं तो आ जाएं, टेस्ट है आपका भी। आ जाएं बेटा, शाबाश। वालेकुम सलाम। बुक दे दें मुझे टाइपिंग की। बेटा एक तो जिल्द करवाएं इसको, बुक जो है वो इसकी हालत देखें। होमलोई है आपका भी बेटा? ठीक है, तैयारी है आपकी। सवाल पूछ लूँ आपसे एक? बेटा मुझे ये बता दें, पावर पॉइंट में बनी हुई फाइल क्या कहलाती है? प्रेजेंटेशन कहलाती है। ठीक है, शाबाश, आप लाइक बची हैं। अगर आप रेडी हैं तो फिर बैठें कंप्यूटर पे। किस कंप्यूटर पे बैठना है आपने? बेटा इसको दें, जगह दें मुस्कान को ना। वालेकुम सलाम। किसको बुलाना है? जी बेटा। क्या आप कहती हैं फिर बुला लें आपको दोबारा? अभी भी अच्छा। शाबाश मुस्कान बेटा। सर हो जी गई। मुस्कान शाहिद बेटा, स्पीड है आपकी 32 वर्ड पर मिनट। फिक्स मिस्टेक्स है आपकी 13। 1 मिनट 53 सेकंड में आपने बोर्ड कंप्लीट किया है। 32 स्पीड है बेटा, रीजनेबल स्पीड नहीं है, कम है स्पीड। 40 से जो है वो कम नहीं होनी चाहिए स्पीड। 40 से कम फेल तस्वर किया जाता है इसे। लेकिन खैर पहला टेस्ट है, अभी इसी तरह से होगा। इंशाल्लाह आगे चलती हुई जो है वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगी चीज़ें। ठीक है जी।